एक भक्त हुए हैं बड़े प्रभावशाली भक्त थे आचार्य थे उनका दर्षन करने के लिए महा कभी केशव गए और उन्होंने उनकी बड़ी प्रशंसा किया जाकर के कि आप तो कृपा के सागर हैं आचार्य हैं सैकुणों लोगों को आपने भगवत मार्ग में लगाया है हजारों जीवों को आपने भक्ती दान दिया वो कुछ नहीं बोले देखा भे नहीं उधर कौन है ना उनसे बैठने का कहा ना उठने का कहा जैसे सुन ही नहीं रहे हैं फिर वो खीज गए इन्होंने तो हमको कुट्टा बिल्ली भी नहीं समझा बैठने को भी नहीं कहा यह भी नहीं कहा कि मैं सुन रहा हूं मैंने इनकी इतनी प्रशंसा किया आप आचार हैं हजारों लोगों को भक्ती दान देते हैं आरती हो रही थी आरती में नियम था सब लोग खड़े हो जाते हैं तो केशो जी भी उठे सूचने लगे सब भक्त खड़े हैं तो मैं भी खड़ा हो जाऊं और आगे गए तो खड़े होने के बाद वो लोग बोलते हैं पापो हम पाप कर्मा हम पापात्मा पाप संभवा त्राइमाम पापिनम घुरम सर्वपाप हरो हरी कि मैं पाप रुप हूं और पाप ही मैंने किये हैं पापो हम पाप कर्मा हम पापात्मा पाप ही मेरा शरीर है आत्मा है पाप संभवा पाप से में पैदा हुआ हूं ऐसे महापापी की आप रक्षा करो त्राइमाम पापिनम घुरम सर्वपाप हरो हरी जब यह इस लोग कहा अचार जी ने तो महाँ कभी केशव जी खीजे थे पहले से ही बले प्रभू ठीक कहते हैं यह पापी हैं तो उनका सम्मान नहीं हुआ था तो खीजे थे जब उन्होंने कहा गुसे में कि यह ठीक कह रहे हैं पापी हैं तो अचार जी ने उठकर के उनको गले में माला डाल दिया और उनके चर्णों में लिपड़ गए बले यह क्या है बले इसलिए हम कह रहे हैं कि आपने सही बात कही मैं सच में पापी हूँ मैं पहले नहीं बोला था क्योंकि जितनी आप मेरी तारीफ कर रहे हैं उसक जूटी थी जूट बोलने वाले को मैं कैसे सम्मान करूँ निजिक गुन सुनत श्रवन सकुचाहीं पर गुन सुनत अधिक हरशाहीं भक्त का लक्षण है अपनी तारीफ सुनकर के दुखी होता है और दूसरे की तारीफ सुनकर के खुश होता है हम जैसे लोग भकत नहीं है क्योंकि अपनी तारीफ सुनकर खुश होते है अपना तारीफ सुनकर के दुखी होना चाहिए बले इसलिए मैंने आपको माला पहराई केशोग जी बोले कि सच बात यही है कि मैंने आज आप से शिक्षा ग्रहन किया जीवन में पहली बार अब तक मैं मान सम्मान में डूबा रहता था आप जैसे भक्तों ने हमको आज शिक्षा दिया इसलिए प्रभू की प्रार्थना जब हो रही है तुमको सिखा रहे हैं उस समय सब खड़े होते हैं तो खड़े हो जाना चाहिए बैठना पाप है दीन बनोगे तो भक्ती मिलेगी ने अपराद ग्रहन करोगे जैश्री रादे